हेलो फ्रेंड्स, ये है ओप्पो का F19 Pro Plus 5G और मेरा नाम है विवेक और आज हम देखने वाले हैं ओप्पो F19 Pro Plus 5G का हैंड्स ऑन एंड रिव्यू। तो चलिए शुरू करते हैं। ये स्मार्टफोन आता है सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ। इसका पिक ब्राइटनेस है 800 निट्स और इसका साइज़ है 6.4.3 इंचेस और इसका बॉडी रेशियो है 84.9 और इसका रेजोल्यूशन है फुल एचडी और इसका पीपीआई डेंसिटी है 409 और इसके ऊपर डिस्प्ले के ऊपर इस डिस्प्ले पे प्रोटेक्शन आता है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिलता है और ये डिवाइस आउट ऑफ द बॉक्स आता है एंड्रॉयड 11 एंड कलर ओएस 11.1.1 और ये डायमंड सिटी 800U ऑक्टा कोर सीपीयू के साथ आता है और ये वेरिएंट जो हमारे पास है वो 8GB और 128GB का वेरिएंट हमारे पास अवेलेबल है। और इसमें मेन कैमरा आता है 48 मेगापिक्सल का 1.7 अपर्चर के साथ और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस कैमरा आता है और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा इसमें मिलता है। और इसमें इसके कैमरा में HDR पैनोरामा और 4K 30 fps 1080p 30 fps और स्लो मोशन 120 fps जायरो प्लस EIS का सपोर्ट HDR का सपोर्ट भी मिलता है। तो इसका सेल्फी कैमरा है 16 मेगापिक्सल का जो पंच होल डिज़ाइन में आता है, 2.4 माइक्रोन पिक्सल के साथ वाइड अपर्चर के साथ आता है और फ्रंट कैमरा में 1080p 30 fps तक का सपोर्ट मिलता है और इसमें सिंगल मोनो स्पीकर मिलता है और टाइप सी चार्जिंग पोर्ट भी मिलता है और इसके साथ ही हमारा सबसे प्यारा 3.5mm जैक हेडफोन जैक मिलता है। और इसका ओवरव्यू देखेंगे, ऊपर की तरफ सेकेंडरी माइक्रोफोन मिलता है, साइड में वॉल्यूम अप रॉकर्स और सिम ट्रे मिलता है जो कि गेसिंग ट्रिपल स्लॉट होगा। हाँ, यस, ट्रिपल स्लॉट ही है। इसमें एक साथ 2 सिम कार्ड और 1 मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। और इसका बैक पैनल जो पॉलीकार्बोनेट्स का बना है, लेकिन ये फिर भी ग्लोसी होने के कारण इस पर फिंगरप्रिंट्स मजेस आते हैं। और साइड में ओप्पो की ब्रांडिंग और ऊपर कैमरा लेंस कटआउट। इसमें 3 कैमरा और 5G की ब्रांडिंग, साइड में ही LED फ्लैश दिया गया है। और इसके बाद अपन देखेंगे कुछ कैमरा के सैंपल और वीडियो सैंपल। और अब देखेंगे हम कुछ ऑडियो सैंपल्स। Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I'm on, try my best to move along. Push myself to be the best, die with no regret.
सिंगल स्पीकर होने के बाद भी अच्छी खासी लाउडनेस स्पीकर में है, क्वालिटी भी अच्छी है। आपको साउंड क्वालिटी कैसी लगी कमेंट करके नीचे ज़रूर बता देना। इसके कैमरा सैंपल और वीडियो सैंपल में आगे डाल रहा हूँ, ज़रूर चेक करना और कैसी क्वालिटी लगी ज़रूर कमेंट करके बता देना। शूट हो रहा है ओप्पो के F19 Pro Plus 5G के रियर कैमरा से, और इसका ऑडियो भी उसके इंटरनल माइक से शूट हो रहा है। तो वीडियो क्वालिटी और ऑडियो क्वालिटी कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताना। ये वीडियो शूट हो रहा है ओप्पो F19 Pro 5G मोबाइल के फ्रंट कैमरा से शूट हो रहा है। इसका ऑडियो भी इसके इंटरनल माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। तो वीडियो और ऑडियो क्वालिटी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। फ्रेंड्स, कैसा लगा आज का ये वीडियो? तो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।